स्कैनर ऑर्डर करा था हेल्थ कार्ड सर, वो आ गया है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आइए जल्दी से उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और देखिए, ये है मसल विलेज का 1 किलो का पैकेट। और आइए मैं देखता हूँ इसके अंदर क्या क्या है। खोलते हैं इसे भी, अनबॉक्सिंग करते हैं जल्दी से। इस पे भी पिन्नी चढ़ी हुई है। ओए होए। और आखिर में ढक्कन खुल ही गया। इस पे सील चिपक रही है इसका musclevillage.com जीनियस। चलो जो भी है फाड़ो इसे बस। और मैंने चॉकलेट फ्लेवर में मंगवाया था, जैसे कि आपको दिख ही रहा हो। और इसका देखिए, इसकी सर्विस स्कूप इतनी बड़ी है, और आपने देख लिया होगा। और आइए इसमें देखते हैं अब क्या क्या है। 1120 इसमें कैलोरीज हैं, और 45 ग्राम प्रोटीन है, और 224 ग्राम कार्ब है, और 4 ग्राम डाइटरी फाइबर है। और आप देख रहे होंगे इसमें चॉकलेट फ्लेवर मंगवाया मैंने, और 1 kg का। बाकी आप जब मंगाओ जब देख लेना सारी डिटेल क्या क्या है। और वैसे तो ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें जरूर। क्या कह रहे हैं, बॉडी पहले से बनी, ये तो पहले गैनर का कमाल है। कटिंग पुटिंग। थैंक यू द वॉचिंग वीडियो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए एंड शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करें चैनल मेरा। थैंक यू।